हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी नार्जो N55 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू आ रहा है, जैसे कि आपको साउंड्स प्राप्त नहीं होता, आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन आता है तो उसके बाद आपको साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करेगा डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाइएगा। तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड से होगा, साइलेंट मोड पे होगा, तो आप अपने फ़ोन को रिंगिंग वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर दीजिएगा। अपने फ़ोन में साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा अपने फ़ोन को। तो आपके फ़ोन में साउंड्स आपको प्राप्त होने लगेगा एंड आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को इंक्रीज कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं, नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो यहाँ से आप रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन टोन को सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड इशू सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।